ये हर फील्ड में, क्रिकेट में भी क्या होता होगा कि 20,000 बॉल्स खेल, 2 लाख बॉल खेल चुके, और एक दिन एक बॉल आई जो उन सबसे अलग है। अचानक आपके दिमाग ने कहा कि इस पे एक नया शॉट ट्राई करते हैं। आपने अलग तरीके से बैट घुमाया जो आज तक हुआ ही नहीं इतिहास में, और छक्का चला गया। और लोगों ने कहा कि भाई ये हेलीकॉप्टर शॉट है, धोनी का शॉट बन गया नया शॉट। एक खास मोमेंट में सारा संचित अनुभव कह रहे कि नहीं, इस पर एक नया कुछ लगेगा। उसी फ्रैक्शन ऑफ मोमेंट में, 1 सेकंड के 100वें हिस्से में आपके दिमाग ने एक नया शॉट भेजा, आपने एग्जीक्यूट किया, और इतिहास में नाम हो गया आपका। तो एक लंबे अभ्यास के बाद आपकी मोटर स्किल्स, आपका IQ बेहतर हो, कुछ क्रिएटिव थॉट्स का स्कोप छोड़ रखा हो, तो कुछ इनोवेशन